पास सैमसंग का मोबाइल है। मैंने पहले से ओपन करके प्रॉब्लम तो ऑन नहीं हो रहा था। मैंने क्या किया, इस बैटरी पिन को ठीक से क्लीन किया और इस बैटरी पिन को ठीक से क्लीन किया। करने के बाद देखिए ऑन हो गया। आपके साथ में ऑन कर देखा था, ये देखिए ऑन हो गया। ये देखिए फुल हो गया। ये देखिए